हाय। हाय। 2 दिन पहले मैंने भाभी जी को मार्केट में देखा, किसी आदमी के साथ। वेट कर रहा है सबसे ज्यादा मैं भी कर रहे हैं। ये पिक्चर दिखाने को मैं फूट रहा हूँ। बाबा सेंटर बाबा ये देखो कैसे नहीं होंगे बॉक्स ऑफिस के बेताज बादशाह सामने देखिए सामने बाबा बाबा इधर देखा ही नहीं। कौन? मैं तुम्हारे पीछे हूँ, क्या बात? रोहित सर जाफर के कैमरे में जाफर के सर सर अभी तो थोड़ा ले लीजिए सर सामने देखिए सचिन सर हेलो सर इधर देखिए आवाज नहीं आ रही है। हेलो सर इधर ही आपके बाद में मैं आ गया। शूट करना क्या मुंह देख इधर खड़ा हो जा आके मैडम जी मैं थोड़ा सा मैम इधर देखिए उधर ही टर्न ले लीजिए सर थोड़ा आगे सेंटर में सर स्टेडियम थैंक यू